मोबाइल साउंड प्रॉब्लम। दोस्तों अगर आपका भी फोन में कभी कभी साउंड प्रॉब्लम होता है, आप कुछ बजा रहे हो, साउंड कभी बजता है कभी नहीं बजता है, और कभी कभी इनकमिंग कॉल आता है, इनकमिंग कॉल पे जो आप रिंगटोन लगाए हो वो रिंगटोन भी नहीं बजता है। अगर यही प्रॉब्लम आपके साथ बार बार हो रहा है आपके फोन में, तो इसका सोल्यूशन मैं आज इस वीडियो में लाया हूं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना शुरू से लेकर लास्ट तक। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही सेडोसरल ऐप्स की दुनिया में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो बस आपको इसी खुशी पे वीडियो को लाइक कर देना है, और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे दबा दो। और इसके साथ साथ कमेंट बॉक्स में अगर आपका फ़ोन में भी यही प्रॉब्लम हो रहा है तो मोबाइल साउंड प्रॉब्लम सोल्व करके एक कमेंट कर दो। दोस्तों कभी कभी ऐसे होता है आपका फ़ोन बिल्कुल सही होता है, आपको पता ही नहीं होता है, कुछ सेटिंग की वजह से आपका फ़ोन में जब भी फ़ोन आता है आपको पता नहीं चलता है, और फ़ोन में आवाज़ का प्रॉब्लम हो रहा है, साउंड का प्रॉब्लम अगर आपका फ़ोन में बार बार होता है तो कुछ सेटिंग आप देख लो। तो सबसे पहले आपको आपका फ़ोन का सेटिंग पे जाना होगा। फ़ोन का सेटिंग पे जाने के बाद एक सेटिंग मिलता होगा, जिस सेटिंग का नाम होगा साउंड एंड वाइब्रेशन। देख पा रहे हो, साउंड एंड वाइब्रेशन। तो इसी सेटिंग पे आपको क्लिक करना होगा। अगर ये सेटिंग नहीं मिल रहा है तो ऊपर सर्च करो, डायरेक्टली सर्च सेटिंग में SOUND साउंड लिख दो। जैसे आप साउंड लिख दोगे ना, ऊपर साउंड लिख दोगे तो ऊपर ही मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन। तो इसी साउंड एंड वाइब्रेशन में क्लिक कर दो। उसके बाद सबसे पहला जो सेटिंग है, यहाँ पे ये सारा का सारा मीडिया का जो वॉल्यूम है इसको शायद ऐसे रहता है कभी कभी, जिसकी वजह से फ़ोन का साउंड नहीं आता है, और ये सारा का सारा इसको बस यहाँ पे फुल रखना है। उसके बाद ये जो रिंगटोन है, रिंगटोन भी कभी कभी कम होता है तो इसको भी पूरा फुल कर देना है। उसके बाद अलार्म, ये भी इस तरह से कभी कभी होता है तो इसको पूरी तरह से ये तीनों के तीनों आपको फुल करना है, ये ध्यान पे रखना है। उसके बाद अगर आपका फ़ोन ये साइलेंट मोड ये ऑन है तो कभी कभी आपका फ़ोन यहाँ पे क्या होता है, फ़ोन आने के बाद पता नहीं चलता है, तो ये जो साइलेंट मोड है इसको भी आपको बंद कर देना है, ये ध्यान से समझो। उसके बाद यहाँ पे साइलेंट मीडिया इन साइलेंट मोड, ये भी अगर बंद है, ये भी अगर ऑन है ना, तो सारा का सारा ऑफ कर देना है। और कभी कभी ऐसा होता है दोस्तों, जो आपका फ़ोन है, फ़ोन का यहाँ पे एक होता है DND, जिसको बोलते हैं डो नॉट डिस्टर्ब। ये कभी कभी आपके बच्चे या कोई फ़ोन लेते हैं, लेने के बाद ये इसको ऑन कर देते हैं। जैसे इसको ऑन कर दोगे तो ये आपका फ़ोन चांद की तरह आ जाएगा, जैसे कि आपका फ़ोन में इस तरह का चांद का ये ऑन हो जाएगा, इसको बोलते हैं DND। और ये अगर आपके फ़ोन में ऑन हो गया ना भाई, तो आपका फ़ोन में ना साउंड बजेगा, ना ही फ़ोन आने से कोई रिंगटोन बजेगा, तो कुछ नहीं होगा। तो इसके लिए ये DND डो नॉट डिस्टर्ब, इसको आपको बस यहाँ पे ऑफ कर देना है। अगर ये ऑन है तो आपका टेंशन होगा ही, आपका फ़ोन में आवाज़ नहीं आएगा। तो ये हो गया। उसके बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हो, जो कि यहाँ पर रिंगटोन, कभी कभी रिंगटोन की वजह से होता है। आप जो रिंगटोन लगाते हो वो रिंगटोन बहुत ही साइलेंट होता है, उसके बाद जब भी इनकमिंग कॉल होता है आपको पता ही नहीं चलता है। तो इसीलिए इस रिंगटोन में एक बार क्लिक करो। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हो जो कि प्री इंस्टॉल रिंगटोन, तो आपको प्री इंस्टॉल रिंगटोन पे क्लिक करो। उसके बाद रिंगटोन में क्लिक कर दो। रिंगटोन में क्लिक कर देने के बाद देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे रिंगटोन है। तो आपको यहाँ पे अगर आपका MI का फ़ोन है या अलग कंपनी का है तो MI रिमिक्स करे रहेगा, ये MI रिमिक्स पे सिलेक्ट करके रखो। ये रिंगटोन MI रिमिक्स ये बहुत ज़्यादा आवाज़ देता है, अप्लाइड सक्सेसफुली दिखाएगा, तब जाके आप हट जाओ। ठीक है, ये एक पहला सेटिंग ये यहाँ से सिलेक्ट कर लो। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद आपको बैक कर देना है। कभी कभी ये सेटिंग करने के बाद भी अगर फ़ोन का आवाज़ नहीं आ रहा है तो आपका फ़ोन का जो नोटिफिकेशन बार है ना, फ़ोन का नोटिफिकेशन बार पे देखना इस तरह से रहेगा। उसके बाद यहाँ पे साइड पे क्लिक करने से पहले यहाँ पे ये घंटे का ऑप्शन आएगा। ये जो घंटा है, ये घंटा के कभी कभी ऑन होता है, जिसकी वजह से आपका फ़ोन में आवाज़ नहीं आता है फ़ोन आने से। उसके बाद आपको करना, क्योंकि घंटा अगर ऑन है तो इस घंटा वाला को ऑफ कर देना है। ठीक है, और इसके साथ साथ दोस्तों ये कर देने के बाद आपको साइड पे क्लिक करना है। इस तरह से राइट साइड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक चांद का ऑप्शन आएगा, जिसका नाम मैंने पहले ही बताया था, DND। और आपका बच्चा लेके इसको बस ऑन कर देते हैं। उसके बाद आपका फ़ोन में कौन कॉल करता है, कौन कॉल नहीं करता है, फ़ोन तो आता है लेकिन रिंगटोन नहीं बजता है। तो उसके बाद जो है आपको ये जो DND है इसको बंद कर देना है, फिर आपका फ़ोन में आवाज़ देने लगेगा, आपका फ़ोन में आवाज़ भी आने लगेगा। बस इतना ही सेटिंग है, आप एक बार करके देखो। तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आप भी आपके फ़ोन में यही साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकती हो। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके साथ जो ऑल वाला बेल है वो ऑल वाला बेल दबा के जरूर रख देना, और हो सके तो इस वीडियो को आगे तक सबको शेयर कर देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो। जय हिंद।